ओ नहीं, ये नन्हा तोता बिजली की तारों में फंस गया है। वहां बिजली के झटके हैं, ये बहुत खतरनाक है। वो रो रहा है, इसे नीचे आने के लिए मदद चाहिए। टोबी को सिग्नल मिल गया। बिजली के खंबे पर इमरजेंसी है। टोबी ने रबर के दस्ताने पहन लिए हैं ताकि करंट ना लगे। वो अपनी बाइक पर तेजी से वहां जा रहा है। ये खंबा तो बहुत ऊंचा है। टोबी देख रहा है कि तोता कहां फंसा है। मिल गया, वो सबसे ऊपर वाली तार में है। तैयारी मुकम्मल, अब ऊपर चढ़ने का वक्त है। 1, 2, 3। टोबी ऊपर जा रहा है। हवा बहुत तेज है, मजबूती से पकड़ो टोबी। हिफाजती बेल्ट बांध ली, अब वो नहीं गिरेगा। बच के, चिंगारियां गिर रही हैं। टोबी ऊपर पहुंच गया है, लेकिन अभी काम बाकी है। मत हुलो, तुम और बुरी तरह फंस जाओगे। टोबी अपनी खास छुरी इस्तेमाल कर रहा है। आराम से तारों को दूर हटाना है। ओ नहीं, वो गिरने वाला है। हिम्मत मत हारना टोबी। अब हम इसे इस नरम टोकरी में डालेंगे। टोकरी बिल्कुल नीचे रखो। वो गिर गया। पकड़ लिया, वो टोकरी में महफूज है। दरवाजा बंद कर दो ताकि वो बाहर ना निकले। अब इसे आहिस्ता आहिस्ता नीचे भेजते हैं, तारों से बचाकर, बहुत ध्यान से। टोकरी जमीन पर पहुंच गई। जबरदस्त। अब टोबी भी जल्दी से नीचे आ रहा है। हम जमीन पर वापस आ गए हैं। आओ देखें हमारा नन्हा दोस्त कैसा है। वो बिल्कुल ठीक लग रहा है। इसके पर सलामत हैं, कोई चोट नहीं आई। ये लो, मजेदार खाना खाओ। अब ये कितना खुश है और डर नहीं रहा। इसके दोस्त इसे लेने आ गए हैं। उड़ जाओ आजाद फजा में। मिशन मुकम्मल हुआ, अब आराम का वक्त है। चलो घर चलते हैं। एक और कामयाब मिशन। खुदा हाफिज दोस्तों।